السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم الله سبحانه وتعالى کی بارگاہ میں ہم شکر بجا لاتے ہیں کہ اس نے ہمیں ایک عظیم المرتبت امام ربانی قیوم زمانی مجدد الف ثانی مظہر تجلیات الہی و مصدر برکات لا متناہی حضرت شیخ احمد فاروقی سرہندی قدس سرہ النورانی کے تذکرہ جلیل کے لیے جمع ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے. آپ نے مجھ سے پیشتر ہمارے معروف شعراء کرام سے ان کے منقبتی کلام کو سماعت فرمایا اور ان کے اشعار میں سے ہر ہر شعر کے ہر ہر لفظ سے امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بے پایاں فیض کے حامل امام زمانہ امام ربانی مجدد الف ثانی قدس سرہ النورانی کا مقام عالی اور درجہ رفیع کا اندازہ ہوا. اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے بندوں پر بے پایاں رحمتیں فرمائی ہیں. من جملہ ان رحمتوں سے ایک رحمت یہ بھی ہے کہ اپنے پیارے محبوب اور مقرب بندوں کے دامان لطف و کرم سے وابستگی کا اعزاز عطا فرمایا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو اولیاء کرام کی محبتوں سے معبور نہ فرماتا ہوتا تو ہم ان کی یاد میں کبھی جمع نہ ہوتے اور ان کے ذکر سے ہمیں حلاوت اور لذت نصیب نہ ہوتی. یہ اللہ تبارک و تعالی کی مہربانی ہے اور ان کی محبت میں ہمارا جمع ہونا یہ اللہ تبارک و تعالی کے قرب کو پانے کا وسیلہ و ذریعہ ہے. نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک واقعہ ذکر فرمایا ہے کہ ایک بندہ ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں کی طرف چل پڑا تو اللہ نے راستے میں ایک فرشتے کو انسانی شکل میں کھڑا کیا. تو اس انسانی شکل میں آئے ہوئے فرشتے نے اس جانے والے سے پوچھا کہ تم کہاں کا ارادہ کر کے چل پڑے ہو, اینا تریدو؟ تو اس نے کہا اریدو اخلی فی ہذہ القریہ, میں اس قریے میں اپنے ایک بھائی سے ملاقات کا ارادہ کر کے نکلا ہوں. تو پھر اس فرشتے نے پوچھا ہل لک علیہ من نعمت تروبہا, کیا آپ کا اس بندے پر کوئی احسان ہے کہ جس کا آپ اس سے بدلہ لینے جا رہے ہو تاکہ احسان کا وہ آپ کے ساتھ بہترین بدلہ اور صلہ دے, یا اس کا آپ پر کوئی احسان ہے جس کا بدلہ چکانے آپ جا رہے ہو؟ اس نے جواب میں کہا لا, نہیں, ایسا کوئی لین دین کا معاملہ نہیں ہے. پھر کیوں جا رہے ہو؟ تو کہا غیر انی احببتہ فی اللہ, اس کے سوا کوئی اور بات نہیں ہے, بس اتنی ہی بات ہے کہ اس بندے سے مجھے اللہ کی خاطر محبت ہے اور دل میں یہ خیال آیا کہ جب محبت اس سے رکھتا ہوں تو مل کر آؤں, اس لیے میں چل پڑا ہوں. تو اب کیا خوشخبری اس کو دی جا رہی ہے؟ فرشتہ کہتا ہے فإنی رسول اللہ الیک بأن اللہ احبک کما احببتہ فیہ, بلا شبہ میں تیرے پاس اللہ کی بارگاہ سے یہ پیغام لے کر آیا ہوں کہ جیسا تو نے اس بندے سے اللہ کی خاطر محبت فرمائی ہے اللہ نے تجھ سے بھی محبت فرمائی ہے. تو اللہ کے بندوں سے اللہ کی خاطر جو محبت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس کا صلہ یہ دیتا ہے کہ ان بندوں سے جو اللہ کی خاطر محبت کرنے والے لوگ ہیں انہیں اپنا محبوب بنا لیتا ہے, اپنی محبت انہیں عطا فرما دیتا ہے. تو کتنی بڑی نوازش ہے, کتنا بڑا انعام ہے. تو وہ اپنے کسی بھائی سے اللہ کی خاطر محبت کر کے گیا تھا تو اللہ نے اس کے اس مقام پر پہنچنے سے پہلے ہی اس کو قبولیت سے نواز دیا اور فرما دیا کہ تیرا جانا بھی قبول ہو گیا اور تیری محبت بھی قبول ہو گئی, اور صلہ یہ کہ اللہ تجھ کو اپنی محبت سے نواز دیا. تو ہم آج جس عظیم المرتبت امام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جمع ہیں,
जिनके तजदीदी कारहाए नुमायाँ से आलम का चप्पा चप्पा रोशन व मुनव्वर है, जिनके एहसानात के तले हर इल्म व फजल में काम करने वाले की गर्दन खम है, जिनकी खिदमाते जलीला से दुनिया ने इतना फैज़ उठाया है कि आज हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जैसे अजीबुल मर्तबत इमाम और मुहद्दिस की ज़बान से हम ये सुनते हैं जो उन्होंने अपनी किताबों में लिखा है। तारीख ने जिसको रकम किया है कि आज मसाजिद में जो मेहराब व मिंबर की रौनकें नज़र आ रही है, दरसगाहों में जो इल्म व फ़ज़ल के शोहरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं, खानकाहों में जो ज़िक्र इलाही की सदाएँ बुलंद हो रही है, और दीगर खिताबत के मैदान में जो घन गरज है, और जहाँ जहाँ भी अल्लाह तबारक व ताला का नाम हिंदुस्तान के तूलो अर्ज़ में लिया जा रहा है, इन तमाम कारहाए नुमाया के पीछे, इन तमाम खिदमत जलीला के पीछे, इन तमाम शायर दीनिया के अहया और इसके तहफ़ के पीछे इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-पेशानी क़ुद्दिस रूहुन नूरानी का बेहतरीन कारहाए नुमाया है। आपकी खिदमत उस मौके पर जबकि हुक्मरानों ने दीन को तहस नहस करने का तहिया कर लिया था, अंजाम न पाती, तो आज आप और हम इस्लाम की शिनाख्त के साथ इस दियार हिंद में इस तमतराख से ज़िंदगी बसर न करते। आज जो शान व शौकत नज़र आ रही है, आज जो दबदबा नज़र आ रहा है, आज इस्लाम की हमीयत के जो झंडे लहरा रहे हैं, इसके पीछे इमाम रब्बानी की बड़ी मेहनतें हैं। इस मर्द हक आगाह को अल्लाह ने ऐसे वक्त उठाया था जबकि उस वक़्त आवाज़ बुलंद न की जाती तो फिर नक्शा बदल जाता था। वाकिया ये हुआ था कि हजरत मुबारका पर 1000 साल का अरसा गुजरने के बाद अब यूरोप से भी एक तहरीक चली थी, उसका असर दियार हिंद में भी पहुंचा था कि बादशाह के जहन को और बादशाह के हम ख्याल और उसके हम प्याला हम निवाला अफराद के जहन को यूँ मुतासिर किया गया कि 1000 साल के बाद तब्दीली आना चाहिए, 1000 साल के पहले के तकाज़े अलग हैं, 1000 साल गुजरने के बाद के तकाज़े अलग हैं। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया सैयदुल मुरसलीन रहमतुल्लिल आलमीन जिस दीन के साथ मबऊस फरमाए गए, उस दीन पर 1000 साल का अरसा गुजर गया, दीन पुराना हो गया, तालीमात अब मौजूदा ज़माने के तकाज़ों को पूरा करने के लिए काफ़ी नहीं है, इसके अंदर तब्दीलियाँ लाने की ज़रूरत है, नए तकाज़े हैं। इसके चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए वो तालीमात में सलाहियत तो तवानाई नहीं है, लिहाजा अब क्या करना चाहिए, एक मलगूबा बनाना चाहिए, मुख्तलिफ अक्वामों मज़ाहिब के नज़रियात में से कुछ कुछ नज़रियात को चुन लिया जाए और उसका एक मलगूबा तैयार किया जाए और उसके बाद दुनिया के सामने पेश किया जाए कि हाँ इस तरह से हम मिलजुल के रह सकते हैं, इस तरह से हम चैन सुकून से रह सकते हैं। अब जो मॉडर्न तरीक़े हैं, जो नए तकाज़े हैं, उसका मुकम्मल तौर पर हम जवाब दे सकते हैं। तो बज़ाहिर क्या अच्छी सी बात लग रही थी कि वाकई हालात चेंज हो गए, मकसद को मत बदलो, हालात बदल गए तो कुछ ना कुछ अंदाज को बदलो, तो बज़ाहिर अंदाज बदलने की बात थी मगर अंदाज नहीं मकासिद बदले जा रहे थे, तालीमात को बदला जा रहा था, शरीयत को मस्क किया जा रहा था, नबी पाक की सुन्नत का साफ शफाफ चेहरा मुतगयर किया जा रहा था। ऐसे मौके पर आवाज़ उठाने की हिम्मत करना भी चाहते थे तो दबदबा जिसके पास है, सल्तनत जिसके पास है, इख्तदार जिसके पास है, ताकत जिसके पास है, सिपाही और फौज जिसके पास है, उसके मुकाबले कौन है कि हिम्मत करे कि कुछ बात कहे और उसके बाद फिर अपना अंजाम देख ले। तो ऐसी सूरत हाल में हिंदुस्तान के मुसलमान कर्ब इस्तेराब से ज़िंदगी की घड़ियां गुजार रहे थे, किसी में ऐसा वलवला और जोश नज़र नहीं आ रहा था कि इस ताकत का मुकाबला करे, और मुकाबला करने के लिए अगर आप फौज को तैयार करेंगे तो मुकाबला हो सकता है, लेकिन बात यह है कि उस मुकाबले के बाद सामने वाला मान जाए कोई ज़रूरी नहीं है, इसलिए कि जंगों का भी एक मिजाज रहा है कि जंगों में कत्ल गारत गरी तो होती है, जंगों में खून की नदियां तो बहती है, इसके बाद वो इलाके फतह तो हो जाते हैं, लोग ग़ुलाम तो बन जाते हैं, उनकी औरतें बांदी और कनीस तो बन जाती हैं, मगर जहन व फ़िक्र में तब्दीली आए कोई ज़रूरी नहीं, वो सही बात को कबूल करे कोई ज़रूरी नहीं, इसलिए हज़रत इमाम रब्बानी ने, मुजद्दिद अल-पेशानी ने, क़य्यूम ज़मानी ने, मज़हर तजल्लियात इलाही ने, मसदर बरकात लामुतनाही ने, ज़ुब्दतुल मुक़र्रबीन ने, क़ुतुबुल अख़्ताम ने यह सोचा कि नहीं, ऐसी सूरत हाल बादशाह के ज़रिए से पूरी ममलकत के तूलो अर्ज़ में फैलाई जा चुकी है, इसका अगर मुकाबला किया जाना है
तो इसका मुकाबला हिकमत से होना चाहिए, मौइज़त हसना से होना चाहिए। आपकी निगाहों के सामने कुरान की आयत मुबारक रोशनी देती नजर आ रही थी, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़ति अल हसना, तुम अपने रब की राह की तरफ बुलाओ मुहकम दलायल के साथ और उम्दा नसीहत के साथ। अगर बहस व मुबाहसे की नौबत आए, वह जादिल हम बिल्लती ही अहसन, नहायत उम्दा पैराए में बहस करो, दलायल का जवाब दलायल के साथ दो, इल्म का जवाब इल्म के साथ दो। इस तरह से तुम हक का परचम बुलंद कर सकते हो, उनकी अजहान को पाकीज़ा बना सकते हो। ये बात इमाम रब्बानी के दिल में दिमाग में आ गई थी। आपने क्या किया, वक्त के बादशाह जिसके पास नज़रियात का इस तरह मलगूबा तैयार हो रहा था मुख्तलिफ मज़ाहिब के, कि मज़हब इस्लाम तहस नहस हो चुका था, मसाजिद मुनहदिम की जा रही थी, दीगर कुफ्र के मराकिस को फ़रोग दिया जा रहा था, जिन जानवरों को शरई तरीक़े पर ज़बह करने के बाद इस्लाम ने जिसको हलाल करार दिया था उसको हराम बतलाया जा रहा था, बदकारी को जवास का दर्जा दिया जा चुका था। अब इस्लाम के अकदार का तहफ़ ख़त्म, इस्लाम के अहकाम का तहफ़ ख़त्म, इसलिए कि उसमें इस कदर इख्तलात हो चुका था। और कहा क्या जा रहा था, सब मजाहिब के मानने वाले मिलकर चलें। मिलकर चलने का तरीका क्या है, सबके नज़रियात को मिला लो, एक नया नज़रिया पेश करो, सब नज़रियात जब एक हो जाएंगे, आपके नज़रिए में से एक चीज़ हम लेंगे, उनके नज़रिए में से एक चीज़ लेंगे, इनके नज़रिए से एक चीज़ लेंगे और इनके नज़रिए से एक चीज़ लेंगे, तो फिर सब खुश हो जाएंगे। चलो एक ऐसा धर्म है, एक ऐसा मज़हब है, एक ऐसा सिस्टम है कि जिसमें सब के नज़रियात को मिला लिया गया है तो बेहतर है, हमारे लिए भी अच्छा है, हमारे लिए भी अच्छा है। ये फ़िक्र दी गई थी, लेकिन हज़रत इमाम रब्बानी ने फरमाया हमारे मुस्तका की तालीम में मुसलमानों को इस बात का पाबंद बनाया गया है, वह खालिकिन ना सभी खुलुकिन हसन, इंसान चाहे किसी भी मज़हब का मानने वाला क्यों ना हो, किसी भी धर्म का मानने वाला क्यों ना हो, उसके साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव किया जाए, उसके साथ इंसानियत की कदरों का तहफ़ किया जाए, उसके साथ रवादारी इंसानियत के नाते बरती जाए। नबी पाक की तालीम है अलखल्कु कुल्लुहुम इयालुल्लाह, मखलूक सारी की सारी अल्लाह का कुंबा है, फहब्बुल खल्क इलल्लाह, अल्लाह की मखलूक में अल्लाह का सबसे ज़्यादा प्यारा वो है जो अल्लाह की मखलूक के साथ एहसान करता हो, अनफअहुम लियालिही, जो अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक जो अल्लाह का कुंबा है उनके साथ नफ़ा रसानी का मामला करता हो। तो आपने फरमाया हमारे आका के फरामीन में इस बात की हमें तालीम दी गई है कि हम इस्लाम पर कायम रहते हुए भी हिंदुओं के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, बुद्धिस्ट के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, ईसाइयों के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, नसरानियों के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, यहूदियों के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, पारसियों के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, मजूसियों के साथ अच्छा सलूक कर सकते हैं, अलगरज जो भी जिस मजहब का मानने वाला क्यों ना हो उसे खैर की तरफ बुलाया तो जाएगा, लेकिन अगर ना माने तो महज इसलिए कि वो हमारे इस्लाम को नहीं मानता उससे हम शिद्दत करें, सख्ती करें, इसकी इजाज़त नहीं है। तो हज़रत इमाम रब्बानी ने समझाया दुनिया वालों को कि देखो खुशखुलुकी के मुजाहरे की इस्लाम तालीम देता है, मगर तुम खुशखुलुकी के नाम पर नबी पाक के दिए हुए अकायद को अगर बदलना चाहो तो इसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं है, इसलिए कि अकायद में तब्दीली करने से ईमान तबाह हो जाता है, ईमान तबाह होने के बाद तुम्हारी खुशखुलुकी तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देती, तुम्हारी रवादारी कोई फ़ायदा नहीं देती। इस्लाम की असास पर सारी इमारत कायम है, अगर असास व बुनियाद ही मिसमार कर दी जाए तो बुनियाद भलाम से गिर जाती है। तो इमाम रब्बानी ने समझाया कि इस बात को किस तरह से पेश करें, अब बात सिर्फ अवाम में लाई जाएगी तो बगावत भी हो सकती है और बादशाह के मुकाबले उठने वालों को बागी कहकर मुश्किलात से दो चार किया जा सकता है। तो इमाम ने ऐसा नहीं किया। इमाम रब्बानी जो फारूक आजम के शहजादा गान में से आते हैं, आपका नसब का सिलसिला फारूक आजम से जा मिलता है और फिर रूहानियत में हजरत मौलाए कायनात अली मुर्तजा शेर खुदा से तीन वास्ते उनको तरीक़त के मिले हैं, कादरी चिश्ती सुहरवर्दी और हजरत सय्यदुना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से नक्शबंदी सिलसिला उनको मिला है। इस तरह तीन सहाबे किराम के फ्यूज का सरचश्मा है, बल्कि चार सहाबे किराम, क्योंकि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी नक्शबंदी सिलसिले में सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खुलाफा में शामिल होते हैं। इस तरह से सिद्दीक अकबर सहाबी का भी फैज़, हैदर कर्रार का भी फैज़, फारूक आजम का उनके नसब में होने की वजह से उनका भी फैज़, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु का भी फैज़, और यूँ अइम्मा अहले बैत में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह अन्हु भी आपके पीर तरीक़त है नक्शबंदी सिलसिले में, उनका भी फैज़। ये सारे फ्यूज़ और बरकत का सरचश्मा बने हुए इमाम किस कदर आपके कल्ब के अंदर तवानाई बख्शी गई होगी, किस कदर रूह के अंदर ताकत और तवानाई अता की गई होगी, किस कदर अजहान को बदलने के लिए आपके जहन को ऐसा पाकीज़ा बनाया होगा,
कि जिसकी वजह से आपने 1000 साल के बाद जबकि दीन ही को बदला जा रहा है और नाम दीन का दीन इलाही रख दिया गया है, अकबर जैसा बादशाह जो दुनिया के आधे हिस्से पर हुक्मरानी कर रहा था, बर आज़म पूरा उसके अख्तियार में था, ऐसी सूरत में कैसे उसकी इसलाह की कोशिश की जाए? टकराएंगे हुक्मरानों से तो काम नहीं चलेगा। हजरत इमाम ने टकराने का मिजाज नहीं बनाया था, हक को बतलाने का मिजाज बनाया था, उस तक हक की बात पहुंचाने का मिजाज बनाया था। तरीका ये अपनाया है कि हुक्मरानों के करीब जो हैं उनसे आपने राह रस्म कायम किए कि दलायल मजबूत तरीके से फराहम करके जहनों को पाकीज़ा बनाया जाए। तो हज़रत इमाम रब्बानी ने क्या किया, शाहान वक्त की तरबियत के लिए उनके कुर्ब में रहने वाले, उन पर जिनका असर है, जो उनके मुशीरों वुज़रा हैं, जो उनके पास सल्तनत के उमरा हैं, उनसे आपने ताल्लुकात बनाए हैं और इस तरह उनसे ताल्लुकात बनाए कि देखते ही देखते वो आपके हलक़े इरादत में शामिल हो गए। देखो अंदाज इमाम रब्बानी के समझाने का कि हुकूमत के ऐवान में हलचल मचाने के लिए आपने क्या किया, वुज़रा उमरा को हम ख्याल बनाया, पहले उनको तवज्जो दिलाई, उनमें कुछ सादात भी हैं, उनमें कुछ बड़े ख़ानदान के लोग भी हैं, बादशाह तक उनकी अच्छी रसाई है, आपने उनको नाना जान का हवाला दिया कि आपके जद्दे करीम ने दीन की हिफाजत के लिए क्या कुर्बानियाँ नहीं दी, आपके आबा व अजदाद ने कैसी कैसी कुर्बानियाँ नहीं दी। करबला का वाकया कभी हम नहीं फरामोश कर सकते, अहले बैत अतहार के पाकीज़ा नफूस अपनी पाकीज़ा जानों का नजराना दिए तब कहीं इस्लाम बचा है। आज आपको अल्लाह ने बादशाह का बिल्कुल करीबी बनाया है, लिहाजा ज़बान मुबारक को जुम्बिश दीजिए, हक का कलिमा बुलंद कीजिए, आपके बोल और जुमलों से बादशाह के जहन में हक बात आ जाए तो इससे बढ़कर अजर व सवाब क्या होगा। सैयदुल मुरसलीन को राज़ी करने का, रब को राज़ी करने का एक बेहतरीन ज़रिया है। यूँ एक एक के नाम मकतूबात लिखे आपने, खतूत लिखे और उनको समझाया, नतीजा क्या निकला, बात समझ में आने लगी, रास्ता हमवार होने लगा। देखते ही देखते ऐवान ममलकत में भी एक अजीब इनकलाबी पहल हो गई। अब बताइए कभी ऐसा तरबियत करने का अंदाज आपने हमने सोचा है? बेशुमार किताबें पढ़ने के बाद भी हम लोग अंदाज़ा नहीं कर सकते, लेकिन ये उसके कल्ब की बात है जिसके कल्ब पर अनवार इलाही का नुज़ूल होता है, मारिफ़ लदुनिया से जिसके कल्ब को नवाजा जाता है। तो आपने उन लोगों को अपने से मुतालिक किया और अपने खुलफा को, अपने मुरीदीन को अम्र फरमाया कि आप उन लोगों तक पहुँचिए। नतीजा क्या निकला भाई, अकबर का दौर भी था, मैं वो अदवार की तफसीलात में आपको नहीं ले जाना चाहता हूँ, बारहा कॉन्फ्रेंस में आपने ऐसी बातें सुनी हैं, सिर्फ मैं उसमें से एक बात जो रूह के तौर पर है, पूरे ढांचे में एक रूह का दर्जा रखती है, वो आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ ताकि हर हाल में हमारे सामने एक नमूना रहे, एक उसवा रहे। कैसे उन्होंने काम किया तो देखिए, बादशाह अकबर का दौर था, इल्हाद का सिलसिला उसके दौर से शुरू हुआ, फिर उसके दुनिया से जाने के बाद बेटे के अंदर भी वही फ़िक्र है, बाप के नज़रिए को लेकर बेटा चल रहा है, और वही बादशाह अकबर के दो दोस्त अहबाब थे जो वज़रा व उमरा थे, वही इनके करीबी लोग बन गए। अब जाहिर है कि जो उसको गलत रास्ते पर डाल रहे हैं, बेटे को भी गलत रास्ते पर डाल रहे हैं। ये सूरत हाल से आपने मुसलमानों की हालत बिगड़ती हुई देख ली। अब आपने क्या किया कि ख़ुद अपने खुलफा में से एक एक को बादशाह के करीब रहने वालों के करीब कर दिया। नतीजा क्या निकला, उनको समझाने लगे, उनको बतलाने लगे और उनके नाम आपके खतूत रवाना हुए। तो देखने के बाद उन लोगों को अंदाज़ होने लगा कि भाई इसमें तो कुरान बताया जा रहा है, हदीस बताई जा रही है, मुस्तफ़ा के फरामीन बताए जा रहे हैं, अहले बैत के तरीक़े बताए जा रहे हैं, सहाबा के तरीक़े बताए जा रहे हैं, शरीयत इस्लामिया पर अमल करने की बरकतें समझाई जा रही है। तो ऐसे मौके पर जामे और कामिल शरीयत के होते हुए, मुस्तफ़ा जो सारे नबियों के सरदार है, ऐसे हबीब को हम रखते हुए किसी की और पैरवी क्यों करें? शरीयत पर अमल करने की क्या क्या बरकतें हैं आपने लिखी। और अजीज़ान गिरामी क़दर, इसका असर यहाँ तक हुआ कि मुल्क हिंद ही नहीं, बैरून ममालिक के बादशाह भी आपके मुरीद बन गए। बादशाह खुरासान का बादशाह आपका मुरीद बन गया, तौरान का बादशाह आपका मुरीद बन गया। अब बोलिए अपने मुल्क में आप इनकलाब बपा करने का कैसा तरीक़ा अपनाएं कि जहाँ जहाँ तक पैगाम पहुँचता था पहुँचाते रहे, हुक्मरानों के अंदर तब्दीली आ गई, उन्होंने आपके हल्के इरादत में दाखिला लिया, जिसके नतीजे में उनके दिल की दुनिया संवरने लग गई। हुक्मरान अगर सही होता है तो सारी हुकूमत का निज़ाम भी सही होता है, क्योंकि लोग अपने बादशाहों के दीन और उनके मजहब पर होते हैं, अन्नास वाला दीनी मुलूकिहिम। तो लिहाजा आपने पहले उनको मुतवज्जे किया, और ये कहाँ से सीखा, मुस्तफ़ा ही से सीखा। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने क्या किया, बादशाहों के नाम खतूत लिखे, ये नहीं कि वो आएँ तो हम बताएँगे, नहीं, हम या तो उन तक जाएँगे या हमारा पैगाम उन तक जाएगा।
तो सीरत मुस्तफ़ा को सामने रखा। हबीब ताइफ में भी तशरीफ़ ले गए, हालांकि उन लोगों का हुजूर को मालूम क्या अंजाम होने वाला है, वो लोग क्या कबूल करेंगे नहीं करेंगे, मगर आका तशरीफ़ ले गए। जहाँ जहाँ हज के मौके पर लोग जमा हो सकते थे उन मकामात पर हुजूर जाते थे, लोगों को दीन की तरफ बुलाते थे। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम बनफ्से नफीस भी तशरीफ़ ले गए, सहाबा किराम को भी नुमाइंदे बनाकर भेजे, अहले बैत को भी नुमाइंदे बनाकर भेजे, और अपने मकातिब भी रवाना किए, नामे मुबारक भी आपने रवाना फरमाया। तो इसी सीरत मुस्तफ़ा का मुकम्मल तौर पर अमली नमूना बनकर इमाम रब्बानी ने यह किया। जहाँ खुद पहुँच सकते थे पहुँचे, जहाँ खुलफा को भेज सकते थे भेजे, जहाँ कोई जा नहीं सकता है वहाँ अपने मकातिब भेजे, अपने गिरामी कदर मकतूबात को आपने रवाना फरमाया, जिसकी वजह से उन लोगों के दिमाग में बातें समझ में आई कि हाँ ये है हक, इसको हम इख्तियार करें। अब उसके बाद देखिए, एक तरफ बैरूनी मुल्क के शाहों को आपने मुतवज्जे किया, उनको हल्के इरादत में दाखिल किया, फिर अपने सैकड़ों खुलफा को अतराफ अकनाफ में भेज दिया, जिनके लाखों मुरीदीन फैल गए और जहाँ भी जा रहे हैं अमन के साथ दीन की खिदमत कर रहे हैं, इंतहाई पाकीज़ा तरीके से लोगों की रहबरी फरमा रहे हैं। अब उसके बाद मुल्क के अंदर बेहतरीन तब्दीलियाँ आने लग गई। हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़िसानी के बारे में अब बादशाह को उसका वज़ीर, जो वज़ीर आज़म है, मौके की ताक में था, खामोशी से मौका जैसे मिला, कहने लगा कि सरहिंद के एक शेख़ज़ादे हैं, मशाइख़ज़ादे हैं, अरबी ज़बान के बड़े माहिर हैं, और कई दुर्वेशों की सोबतें उनको मिली और कई सिलसिलों का उनको फैज़ मिला और उनको खिलाफत भी हासिल है। अब उनका फैज़ का सिलसिला इतना फैल गया कि मुल्क के तूलो अर्ज़ में उनके खुलफा हैं, उनके मुरीदीन हैं, ख़ुद बादशाह हमारे लश्कर के अंदर भी उनके एक खलीफ़ा हैं, हज़रत बदीउद्दीन साहब, और वो इतना मुतासिर कर रहे हैं कि उमरा बहुत से उनके सिलसिले में दाखिल हो रहे हैं, और उनके हल्के असर का आलम यह है कि दीगर ममालिक के बादशाह भी उनके मुरीद हो चुके हैं। और वो गलत बात भी कहने लगा कि अब वो 1,00,000 का लश्कर तैयार किए हैं, जो मुसल्ला है, सवारी पर सवार, और पापियादा भी बहुत से हैं, अगर ये सूरत हाल को समझकर कोई इकदाम न किया जाए तो ममलकत का तख्ता वो लोग उलट सकते हैं, कोई भी सूरत हाल बपा हो सकती है, कहकर उसके कान में बात डाल दी। उसने कहा अरे ये तो ख़तरनाक बात होगी, अगर ऐसा होगा तो फिर हमारा इख्तदार चला जाएगा। तो देखिए फसाद डालने वाले कैसे फसाद डालते हैं। तो बहरहाल उसके कान में बात डाली, तो कहा फिर अब क्या करना चाहिए, तो वज़ीर का काम मशवरा देना है। मशवरा क्या दिया, मशवरा फिल वक्त ये है कि जितने हमारे करीब में उमरा उनके मुरीद हैं उनको दूर दराज के शोबों में भेज दिया जाए, ताकि वो दूर दूर चले जाएँ। और फिर वो ज़माना, अब ये मौसलत का ज़माना नहीं था कि कहीं भी हो तो आप फ़ौरन नेट के ज़रिए से कॉन्टेक्ट कर सकें, तो कहा कि दूर दराज भेज दो, उसके बाद क्या होगा, इनके जो खलीफा हैं जो हमारी फ़ौज में शामिल हैं लोग उनसे मुतासिर हो रहे हैं, बड़े बड़े उमरा भी उनके मुरीद हो रहे हैं, उनसे बिल्कुल बायकाट का हुक्म साबिर कर दो। इस तरह से जब वो लोग बिखर जाएंगे दूर दराज, ओहदों पर रखो उनको मगर दूर भेज डालो, किसी को फलां जगह का गवर्नर बनाओ, किसी को फलां जगह का बना दो, दूर दूर भेज कर दो उनको, और जो इनके खलीफा हैं इनसे लोगों को मिलने से रोक दो। जब ये होगा तो फिर हम अगर इनको पकड़ेंगे तो कोई भी हमारे खिलाफ़ इनकी तायद में नहीं उठेंगे, जो चाहे हम कर सकेंगे। तो बादशाह के समझ में बात आ गई, जहांगीर ने कहा बहुत अच्छी बात है, फौरन सुबह में फैसला कर दिया कि देखो ये फलां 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 जो हजरत हैं इनको फलां सूबे में फलां सूबे में फलां सूबे में मुंतकिल कर दिया जाए। हुक्म पा के वो लोग चले गए, और फिर आपके जो खलीफा थे उनके नाम पर ये भी फरमान जारी करवा दिया कि देखिए सब उनसे दूर रहें, कोई उनसे मुलाकात नहीं करना। तो लोगों ने कहा ठीक है, लेकिन फिर भी कुछ लोग कहते थे कि भाई हम तो इनसे दीन सीख रहे हैं, हम इनसे मिलेंगे, अलानिया भी मिलते थे। जब सूरत हाल ऐसी हो गई कि सब दूर दूर हो गए, तो कहा अब उनको बुलवाओ। तो सरहिम के हाकिम के नाम फरमान जारी किया कि फ़ौरन शेख अहमद मुजद्दिद अल-फ़िसानी जहाँ भी हों उनको उनके खुलफा के साथ मुरीदीन के साथ दरबार में ये कहकर बुलाया जाए कि बादशाह मिलने का इश्तियाक़ रखता है। क्या कहकर बुलाया जाए, बादशाह शौक़ रखता है कि मुलाकात करें, आप आइए। हज़रत ने फिरासत के नूर से भाँप लिया कि क्यों बुलवाया जा रहा है। आपने अपने दोनों शहजादागान को, हज़रत ख्वाजा मासूम और ख्वाजा सईद रहमतुल्लाही अलैहिमा को कोहिस्तान की तरफ जाने का हुक्म फरमाया, और अपने अहल वियाल को तसल्ली दी, दिलासा दिया, फिक्र मत करो अब हम जा रहे हैं, एक अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला है, उसके फ़ैसले के सामने हमारा सर खम है। आप चंद मुरीदीन के साथ तशरीफ़ ले गए, जैसे ही बादशाह के दरबार में गए तो वो आपके लिए पहले से कुछ खेमे नसब करवाया था, वहाँ आपका बहुत ही पुरजोश इस्तकबाल करवाया गया। जब आप पहुँचे तो उसके बाद बादशाह के दरबार में आपको आने के लिए कहा गया। दरबार में हर आने वाले पर लाजिम था कि बादशाह को सजदा करें, हज़रत ने सजदा नहीं किया। तो बादशाह ने कहा तुमने सजदा क्यों नहीं किया, तो आपने फरमाया शेख अहमद की जबीन किसी गैरुल्लाह के सामने कभी झुकी नहीं और झुक भी नहीं सकती। तो अब ये सुनने के बाद आग बगोला हो गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि देखो कितना बेबाक शख्स है ये, अब अगर इसको ऐसे ही जाने दिया जाएगा तो
पूरे मुल्क में हलचल मच जाएगी, लिहाजा अब ये अच्छा मौका यहीं से इनको नज़रबंद कर दिया जाए। उसने फौरन हुक्म जारी किया कि इनको ले जाओ ग्वालियर के क़िले में नज़रबंद कर दो। हज़रत अपने मुरीदों व खुलाफा के साथ ग्वालियर के क़िले को भेज दिए गए। जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ का जो हाकिम था आपके साथ सख्ती करना शुरू किया, तो आपके मुरीदीन ने फरमाया देखो हम लोग क़ैद करके नहीं भेजे गए हैं बल्कि अल्लाह तबारक व ताला के फ़ैसले पर हमारी गर्दनें झुकी हुई है, हमारे साथ सख्ती मत करो, हज़रत इमाम रब्बानी के मकाम को पहचानो, हम अल्लाह के हुक्म से अगर तुम्हारी आँखों में खाक डालकर यहाँ से चले जाना चाहें तो कोई दीवार किले की हमें नहीं रोक सकती। ये कौन मुरीदीन कह रहे हैं? देखो अल्लाह वालों का पावर, सोहबत की वजह से, शरीयत पर अमल करने की वजह से, हुजूर से इश्क की वजह से, अहले बैत और सहाबा के इश्क की वजह से कितने पावर रखने वाले बन जाते हैं आप गौर कीजिए। कहा कि हमको कोई नहीं रोक सकेगा। ये कहने के बाद हुआ क्या, अचानक ये देखा तो वो लोग हैरान रह गए कि ये बोलने वाले अब बोले थे ना, बोलने के बाद कुछ और किए नहीं, खुद ब खुद देखे तो क्या है किले की दीवारों पर नजर आ रहे हैं, उछल के किले की दीवारों पे बैठ गए। कहा अब हम दीवार फांद सकते हैं, हमारे हजरत के साथ तुम सख्ती नहीं करना। जब ये इमाम रब्बानी ने देखा तो अपने उन खुलफा व मुरीदीन से फरमाया आप हजरात करामत दिखाने के रास्ते पर मत जाइए, ये तो मैं भी कर सकता हूँ लेकिन इनकी ज़्यादती पर सब्र करने का हमें हुक्म दिया गया है, इसलिए हम इनकी जफा पर बहुकम इलाही सब्र कर रहे, आ जाओ। कहा वो आ गए, लेकिन जब उन लोगों ने ये करामत देखी तो उनके दिल में भी हैबत पैदा हुई, कहा हम आपके साथ सख्ती नहीं करेंगे, और गलत नज़रबंद कर दिया गया। हज़रत इमाम जैसे ही नज़रबंद कर दिए गए कहकर इत्तला अतराफ़ अकनाफ़ पे पहुँच गई। आपके जो खुलफा थे वो उमरा भी थे, वो सलातीन के पास बहुत बड़ी हैसियत रखने वाले भी थे और बड़े बड़े ओहदों पर फाइज भी थे, किसी रियासत का कोई गवर्नर, किसी रियासत का कोई गवर्नर और दीगर ममालिक के तो बादशाह भी आपके मुरीद थे। जैसे ही ये खबर आम हो गई तो सबों ने कहा कि ऐसा नहीं होगा, हम तो हज़रत के ख़िलाफ़ जो लोग थे उनके ख़िलाफ़ खड़े हो जाएंगे, हज़रत की ताईद और हिमायत में हम उठ खड़े होंगे। उन्होंने ये तहिया कर लिया। उसके लिए क्या किया, उन्होंने कहा कि ऐसा करना चाहिए कि कोई ना कोई एक शख्स ऐसा हो कि जिसको हम ज़िम्मेदार बनाएं। काबुल के हुक्मरान को ज़िम्मेदार बनाया, कहा कि आपके पास हमारा जो भी सरमाया है हम जमा कर देते हैं, पूरी फ़ौजें वहाँ इकट्ठा होगी, वहाँ से हम फिर हल्ला बोलेंगे, आगे बढ़ेंगे और हुक्म का तख्ता उल्टेंगे क्योंकि हमारे शेख को इन्होंने नज़रबंद कर दिया है। तो इस तरह से मंसूबा बनाकर वो लोग आगे बढ़ रहे थे। इमाम रब्बानी को किसी ने बताया ग्वालियर के किले में कि आपके चाहने वाले हुकूमत का तख्ता उलटने के लिए फौज लेकर मीलों आगे बढ़ चुके हैं। तो इमाम रब्बानी ने फौरन मकतूब रवाना किया और उनको ताकीद की कि खबरदार मेरी रिहाई के लिए कोई इकदाम मत करना, और मैं ये नहीं चाहता कि मेरी वजह से मुल्क में दंगा फसाद हो, किसी का खून बहे। मैं इस मामले में जो क़ैद की हालत से गुजर रहा हूँ इसमें अपनी मर्ज़ी से आया हूँ और अल्लाह की मर्ज़ी के सामने मेरी गर्दन झुकी हुई है, एक राज है जो ज़ाहिर होने वाला है, इसलिए हमारी रिहाई के लिए कोई इकदाम भी नहीं करना और इसके सिलसिले में किसी किस्म का कोई भी तुम रवैया अख्तियार नहीं करना, चुप रहो, देखो क्या होने वाला है। आप अपने कास को आगे बढ़ाओ, तरबियत के निज़ाम को आगे बढ़ाओ, हम मुल्क में अमन चाहते हैं, तलवार चलाना नहीं चाहते, तोप और बंदूक इस्तेमाल करना नहीं चाहते। तो इमाम रब्बानी ने ऐसे दहशत के माहौल में, असीरी के ज़माने में, जबकि आपके मानने वाले फौज कशी के लिए तैयार आगे बढ़े जा रहे थे, रोक दिया। और जैसा ही हजरत का हुक्म पहुंचा, मजाल नहीं मुरीदीन की के शेख के मंशे को समझकर फिर खिलाफ जाएं, सब रुक गए, नहीं हजरत की मर्ज़ी नहीं है लिहाजा खामोश बैठ जाओ, देखो क्या होता है। उसके बाद होता क्या है, इमाम अंदर हैं क़ैद खाने में और आपकी क्या कैफियत है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आप पर नवाजिशात हो रही है, किले के अंदर जितने ही लोग थे उनकी तरबियत हो रही है और ख़ुद उम्माल भी आपसे मुतासिर हो रहे हैं। देखते ही देखते मुरीदीन का हलका बढ़ता चला जा रहा है, वाबस्तगान का हलका बढ़ता जा रहा है, उनकी ज़िंदगियों में इनकलाब बपा होता चला जा रहा है। ऐसा इनकलाब बपा हुआ कि इधर मुल्क के अंदर इमाम की गिरफ्तारी की वजह से भी एक किस्म की बेचैनी फैल गई। हमारे दक्कन के इलाके में एक सैयदजादे आए थे जिनका नाम मीर सैयद अहमद बताता है तारीख लिखने वाला मुअर्रिख। तो हज़रत मीर सैयद अहमद वो हज़रत के मुरीदीन में से थे, दक्कन के इलाके में उस ज़माने में आए हुए थे, बादशाह जिसको जहाँ भेज दिया पहुँच गए थे। तो होता यह है कि उस वक्त ये खबर किसी ने उड़ाई थी कि इमाम रब्बानी को बादशाह न सिर्फ ये कि क़ैद किया बल्कि मौका पाकर शहीद कर दिया। ये गलत खबर थी मगर फैल गई, बेचैन हो गए, मुस्तरिब हो गए, बाजार में निकले देखेंगे सूरत हाल क्या है मालूम की जाए, कोई खबर मालूम करने का जरिया समझ में नहीं आया। देखा कि किनारे बाजार के कुछ सौदागर बैठे हुए हैं, तो जाकर सलाम किया, उनके सामने बैठ गए।
तो उन सौदागरों में से एक सौदागर ने इनको गमजदा देखा तो कहा, आप रंजीदा नज़र आते हैं, चेहरे पर गम क्यों है, बताइए तो सही। तो आपने कहा कि मुझे एक खबर पहुंची है, मैं बेशैन हूँ, उसकी तहकीक करना चाहता हूँ। क्या खबर? मुजद्दिद अल-पिसानी के बारे में ये खबर पहुँची है कि बादशाह ने उनको शहीद कर दिया। तो उन्होंने सर्द आह खींची, उसके बाद मुराकबा किया। कुछ देर के बाद उन्होंने फरमाया, फ़िक्र मत करो, इत्मीनान से रहो, हज़रत शेख जिंदा हैं, अलबत्त क़ैद के हाल में हैं, क़ैद में हैं, मगर इंतकाल नहीं हुआ, शहीद नहीं किया गया। तो इनको ताजुब हो उनके मुकाशफे पर, अरे वाह, कश्फ के ज़रिए से बैठे बैठे खबर दे दिए। सैयदना गौस आज़म फरमाते हैं, क़ुलूबुल आरिफीना लहा उयूनुन तरा माला यराहुन नाज़िरूना। आरिफ बिल्ला जो लोग होते हैं औलिया, उनके दिलों में वो आँखें होती है जो वो चीज़ें देखती है जिसको आम लोगों की निगाहें नहीं देखती। तो इसलिए हदीस पाक में है, इत्तकू फिरासत अल-मुमिन फ़इन्नहु यन्ज़ुरु बिनूरिल्लाह। तो मोमिन की फिरासत से डरो, बेशक वो अल्लाह के नूर से देखते। तो बहरहाल हज़रत ने जब ये कश्फ के ज़रिए से ख़बर दी तो वो कहते हैं कि मैं बहुत मुतासर हूँ, उनसे पूछा, हज़रत मुजद्दिद अल-फ़िसानी को आप जानते हैं? कहा, हाँ हाँ, मैं भी आ जनाब का एक अदना मुरीद हूँ। और खुशी हुई, दिल में आया, चलो हज़रत को कहें कि चलिए मेरे घर तशरीफ़ लाइए ताकि कुछ देर आपके साथ बैठ कर दिल को सुकून हासिल करूँ। तो उन्होंने दरख्वास्त कबूल की, घर तशरीफ़ लाए। तो मैंने पूछा, हज़रत से मुरीद कैसे हुए और किस तरह उनकी खिदमत में रहे, क्या उनकी खिदमत में पाए? तो उन्होंने वाकया बयान किया कि मैं पीरान पीर गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु का बड़ा मुतक़िद हूँ, दिल से बेपनाह हज़रत गौसे पाक को चाहता हूँ, और मैं हज़रत के सिलसिले के औराद क़ादरिया, वज़ायफ़ क़ादरिया को पाबंदी से पढ़ता हूँ, और मैं हर नमाज के बाद हज़रत पीरान पीर की रूह पुरफतूह को फातिहा देता हूँ। यह अकीदत का सिलसिला मेरा था कि एक बार करम हुआ पीरान पीर का कि आपका जलवा मैंने कुछ नींद और कुछ बेदारी की हालत के दरमियान देखा। मैं हज़रत की खिदमत में पूरा मुकम्मल अदब बजा लाया, तकरीम और तज़ीम बजा लाई, दस्त बोसी व कदम बोसी की। तो हज़रत ने इरशाद फरमाया कि मियाँ, ज़ाहरन भी कोई पीर होना चाहिए, रूहानी तो फैज़ है लेकिन बज़ाहिर भी किसी शेख से बयत कर लो। तो ये कहते हैं कि मैंने अर्ज़ की, हुजूर आप इरशाद फरमाइए, मशायख़ के ज़माना में किस से मैं रुजू करूँ? तो कहते हैं कि मैं पंजाब का रहने वाला था। तो हज़रत पीरान पीर ने फरमाया, हज़रत शेख अहमद फ़ारूक़ी मुजद्दिद अल-फ़िसानी सरहिंद में मौजूद हैं, उनकी खिदमत में जाओ और उनसे बयत की सआदत हासिल कर लो। तो कहते हैं कि मैं इस मुकाशफे के बाद सुबह उठा, सीधा सरहिंद का रुख किया, इमाम रब्बानी की खिदमत में आकर यह वाक़िया सुनाया। तो हज़रत ने दाखिल सिलसिला फरमाया, ऐसी मेरी हालत पर तवज्जो फरमाई कि जज्ब की और सलूक की कैफियतों से होता होता अल्हम्दुलिल्लाह इस हालत में है कि आपने देखा कि मैंने मुराकबा किया तो मेरे शेख बाहयात हैं, किस जगह हैं, मुझ पर मुनकशिफ़ हुआ, ये सिर्फ उनकी तवज्जो की बरकत है। और बात गौसे आज़म की आई तो ये बात भी सुन लीजिए कि सरकार गौसे पाक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने मुबारक ज़माने में ही मुकाशफे में एक नूर देखा कि जिससे पूरा जहाँ रोशन हो रहा है, तारीखियाँ जुलमतें छड़ रही है। तो आपने कश्फ से जब ये देखा तो आपको ये बताया गया कि आपके 500 साल बाद एक वहीद उम्मत बुज़ुर्ग पैदा होंगे, जबकि कुफ्र और इल्हाद की तारीकियाँ हर तरफ फैल चुकी होंगी, तो वो अपनी मुजद्दिदाना खिदमात के ज़रिए से उन तारीकियों को मिटाएंगे, सुन्नतों का उजाला फैलाएंगे। तो हज़रत पीरान पीर ने यह खुशखबरी दी थी कि वो वहीद उम्मत मेरे 500 साल के बाद आएगा। आपने अपना खिरक़ा ख़ास नेमतों से ममलूक करके हज़रत सैयद अब्दुर्रज़्ज़ाक ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो शहज़ादे अकबर हैं सरकार गौसे पाक के, उनके हवाले किया। फरमाया, जब वो वहीद उम्मत आएँ तो ये ताकीद करना अपनी औलाद में कि यह खिरक़ा हमारा उनको पहुँचा दे। तो चुनाचे वो उनकी औलाद में मुंतकिल होता, वो हज़रत शाह कमाल कैथली रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा था। इमाम रब्बानी जब दुनिया में पैदा हो चुके, तवल्लुद हो चुके, तो वो बुज़ुर्ग ने फरमाया था कि हाँ, अब ये खिरक़े को पाने वाला आ चुका है। बचपन में आपकी तबीयत कुछ नासाज हुई तो वो बुज़ुर्ग से आपके वालिद बुजुर्गार ने गुजारिश की, तो उन्होंने आपको गोद में लेकर दुआ की और अपनी ज़बान मुबारक आपके मुंह में रखी। तो इमाम रब्बानी बचपन ही में उनकी मुबारक ज़बान को चूसने लगे। हज़रत खुश होकर फरमाने लगे, इस बच्चे ने नेमत क़ादरिया को हमसे हासिल कर लिया। तो अब देखिए अता का भी अंदाज़ और लेने का भी अंदाज़। फिर अपने पोते सैयद शाह सिकंदर कादरी रहमतुल्लाह अलैह को वसीयत की, बेटा जब ये बड़े होंगे, ये खिरका है, इसको तुम उनके हवाले कर देना। इत्तेफाक से हज़रत हवाले में किए थे, तो फिर दादा जान ख्वाब में आके फरमाए, बेटा वसीयत थी पीरान पीर की, एक एक करके अपने शहजादों में वो खिरका मुंतकिल हुआ, साहिब आ चुके हैं, पहुँचा देना। वो कहते हैं कि मुझे बदतकाज़े ख़ानदानी ख्याल आया कि ख़ानदान की नेमत है, कैसे उनको दें, मैं रुक गया। दोबारा फिर ख्वाब में तशरीफ़ ला कर फरमाए, बेटा नहीं, हज़रत गौसे आज़म ने 500 साल पहले ये फरमा कर दिया था, वो जब आएंगे तो उन तक ही हमारी नेमत पहुँचाना।
कहते हैं कि फिर भी मैं बतकाज़े बशरी तामुल कर रहा था। तीसरी बार ताकीदन फरमाया, बेटा तुमने खिरका हवाले नहीं किया, अगर ताखीर इसमें करोगे तो पीराने पीर गौसे आज़म की वसीयत के खिलाफ होगा, कहीं नस्बत सलब ना हो जाए। तो कहते फौरन में उठा, बिला ताखीर किए कि उन तक पहुँच कर यह खिरका उनको पहनाया। उसके बाद हज़रत इमाम रब्बानी के हवाल बदल गए। तो हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिल फ़िसानी क़ुद्दिस सिर्रुहु नूरानी का मैं यह तज़किरा कर रहा था कि बादशाहों की तरबियत के लिए आपने क्या तरीक़ा अपनाया कि अपने खुलफा को सब्र की तलकीन की और हिकमत के साथ उनके अजहान को पाकिज़ा बनाने के लिए मुसलसल जहद करने का हुक्म फरमाया। तो ये बात कहाँ से चली थी कि ग्वालियर के किले में मुरीदीन ने जब अपनी करामत ज़ाहिर की तो इमाम ने फरमाया कि नहीं, करामत ज़ाहिर न करो, हम एक मर्ज़ी मौला के तहत यहाँ आए हैं, मजबूर नहीं हैं। तो बहरहाल उसके बाद जब दीगर मुल्कों के मुरीदीन और फिर मुल्क के अंदर भी जो आयाम सल्तनत थे आपकी गिरफ़्तारी के बाद वो फ़ौज कशी करना चाहते थे, रोक दिया, कहा नहीं इससे काम नहीं चलेगा, हमारे लिए कुछ और हिदायत है जिसकी वजह से हमको अमन के साथ काम करना है। बहरहाल इनकलाब आना शुरू किया। कैसे इनकलाब? ग्वालियर के किले में इधर इनकलाब आया, खुलाफा और मुरीदीन उधर आयाम सल्तनत के अजहान को इस्लाम की तरफ, सुन्नत मुस्तफ़ा की तरफ मुतवज्जे करने लगे, अहले सुन्नत के अकायद समझाने लगे। ये सिलसिला चल रहा था कि एकाएक बादशाह ने लिखा कि उसका तख्त उलट दिया गया, तो हैबत में वो बीमार हो गया और बीमारी में कहा, कोई बुज़ुर्ग कह रहे हैं कि अरे ज़ालिम, तूने इमाम वक्त मुजद्दिद इस्लाम को नाहक के गिरफ़्तार किया है, उसी की वजह से तुझको बीमारी आई है, अगर उनको रिहा नहीं करेगा तो तुझे ये बीमारी ही में हलाक होना पड़ेगा। तो फौरन उसके बाद वो कहता है कि नहीं, अब उनको हम रिहा करें। तो रिहाई का वक्त यूँ आया इमाम रब्बानी का, उधर उसको बताया गया। तो हज़रत को जब रिहा करने के लिए कहा गया तो आपने चंद शर्तें मुकर्रर की, उन शर्तों की तकमील के साथ मैं फिर बाहर आऊँगा। क्या था? मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को फिर से ज़िंदा किया जाए, बिदात का कलाकमा किया जाए, खिलाफ शरीयत सारे रस्म और रिवायात को ख़त्म कर दिया जाए, हर तरफ सुन्नत रसूल पाक अलैहिस्सलाम का फैज़ान आम रहे, शरीयत मुहम्मदिया ही के अहकाम चलते रहें। और फिर उसके बाद बादशाह अपनी बीमारी में आपसे गुजारिश किया कि सेहत के लिए दुआ फरमाइए, तो आपने फरमाया मुझे उम्मीद है अल्लाह से कि फ़कीर की दुआ को अल्लाह रद्द नहीं करेगा, मगर एक शर्त पर दुआ करता हूँ, तुमको सेहत ज़रूर मिलेगी, मगर तुम वादा करना कि जहाँ जहाँ खिलाफ शरीयत अहकाम नाफिज हुए वहाँ उसका खात्मा होना और शरीयत के अहकाम को नाफिज करना, जहाँ जहाँ मसाजिद को तुमने मुनहदिम करवाया है मसाजिद को फिर से तामीर करवाना, और जो जो भी पैगाम आते नबविया है उसके ऐन मुताबिक अहकाम जारी होना, हुकूमत का हर हर कानून कानून इस्लाम के ही मुताबिक हो, उसके अलावा कुछ भी ना हो। अब रह गया दीगर मजाहिब के मानने वाले, उनके नज़रियात को इस्लाम में घुसा कर एक मलगूबा या माजून मुरक्कब नहीं होना चाहिए, बल्कि इस्लाम के नज़रिए के साथ जीना है, उनके साथ इंसानी अकदार का लिहाज करते हुए अच्छा सलूक करना है, इससे हमारा मज़हब कभी नहीं रोकता। तो बादशाह ने आपसे वादा किया, हज़रत दुआ कीजिए बिल्कुल मैं शरीयत का मुकम्मल लिफाज करूँगा। तो हज़रत मुसल्ला बिछाते हैं, दो रकात नमाज अदा करके सदरेज़ होकर मालिक से अर्ज़ करते हैं, अर्श के मालिक, तेरा बंदा अपनी रिहाई के लिए तेरी बारगाह में हाथ नहीं उठाया, अपने ऊपर किए गए जुल्म के खिलाफ मैंने कभी तुझसे इल्तिजा ना की, लेकिन शरीयत मुहम्मदिया की तजदीद व अहया के लिए तेरे बंदे में वक्त के बादशाह से एक वादा कर लिया है, मेरे मालिक उसको सेहत दे दे, उसने वादा किया है कि इस तरह से शरीयत को नाफिस करेगा कि फिर कोई बातिल निज़ाम चलेगा नहीं। सद्दे से सर उठाए दुआ करके, अभी चेहरे पर फेरे नहीं थे कि सेहत के आसार नमूदार हो गए, बादशाह सेहत याब हो गया। तो इससे क्या समझ में आया कि इमाम रब्बानी ने जो कुछ अपनी करामात दिखाई हैं अल्लाह से ताल्लुक़ की वजह से, जो कुछ भी आपने तसर्रुफात किए हैं खल्क़े खुदा को राह रास्त पर लाने के लिए किए, आका की सुन्नतों से उन्हें वाबस्ता करने के लिए किए हैं, इतने तसर्रुफात इतने रूहानी मकामात के बावजूद आपने जुल्म के साथ समझौता नहीं किया, सब्र किया, लेकिन हक़ का परचम बुलंद करने के लिए आपने बराबर अपना सिलसिला मेहनतों का जारी रखा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मुबारक तस्करे से हमें जो दर्स मिलता है वो यही है कि दुनिया के किसी भी खिते में मुसलमान रहे, ख़ास तौर पे हम अपने मुल्क हिंद में रहते हैं, सेकुलर मुल्क में हैं, हमको ये नहीं है कि काफिरों से लड़ना है, ये नहीं है कि हिंदुओं से हमको भिड़ना है, ये नहीं है कि कोई और मज़हब के मानने वालों से तसादुम की राह इख्तियार करना है, सेकुलर मुल्क है, मुल्क के आइन में दस्तूर में हर एक मज़हब वाले को अपने मज़हब पर कायम रहने की बिल्कुल इजाज़त है, हम अपने मज़हब पर कायम रहें, लेकिन शकों को शुभात जहाँ जहाँ भी पैदा होते हैं उनका इजाला करने की कोशिश करें और वो तरीक़ा अपनाएं जो इमाम रब्बानी ने अपनाया। इमाम रब्बानी का तरीक़ा क्या है कि दूर रहकर नहीं उनके करीब जाकर, अब करीब वो शख्स ना जाए जो बता भी नहीं सकता बल्कि गुमराह हो सकता है, बल्कि जिसके पास इल्म है वो इल्म को इस्तेमाल करें। आपने बादशाह के करीब रहने वालों को कहा, आपको अल्लाह ने बादशाह का करीब बनाया है, आप खुदा के दीन के लिए ज़बान खोलिए,
उसके फ़िक्र को आप इस्लामी फ़िक्र की तरफ मुतवज्जे कीजिए, ढालिए। इस वक्त ये काम करने पर बेहद अज्र व सवाब होता है। तो उसकी वजह से वो लोगों ने मेहनतें की और अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान का नक्शा अब जो है इसी पर। हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की वो बात जो मैंने अर्ज़ की थी कि आपने फरमाया अगर वो इमाम रब्बानी ऐसे वक्त में इकदाम न किए हुए होते तो आज मेहराब और मिंबर की रौनक ख़त्म हो चुकी होती, दरसगाहों में इल्म हदीस, इल्म तफसीर, इल्म फ़िक्र पढ़ाया ना जाता। क्योंकि वो जो लोग बादशाह के करीब हो गए थे वो लोग कुछ जाहिल नहीं थे, इल्म वाले थे। उनके पास भी मंतिक का इल्म था, फ़लसफ़े का इल्म था। उनकी सलाहियत अरबी में इतनी थी कि बेनुक़त के तफसीर कुरान की लिख रहे थे, बग़ैर नुक़्ते वाले हरूफ मुंतखब करके कुरान की तफसीर लिख रहे थे। तो हज़रत इमाम रब्बानी ने इल्म अपना कर इल्म के ज़रिए से मुकाबला इल्म का किया। दलील का मुकाबला दलील से होना चाहिए, बद अखलाक़ी का मुकाबला खुश अखलाक़ी से होना चाहिए। आग को बुझाना हो तो आग से नहीं बुझाया जा सकता, पानी से आग बुझती है। कड़वाहट को कड़वाहट से आप दूर नहीं कर सकते, मिठास से कड़वाहट को दूर किया जाता है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये तरीक़ा इमाम रब्बानी ने देकर बताया, इस्लाम अमन का दीन है। अपने मुल्क में भी हमें अमन के साथ रहना है और अमन व अमान को बरकरार रखने में हर तरह से हमें अपना किरदार अदा करना है। और इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़िसानी क़य्यूम ज़मानी के ये बुलंद बाला मकामात और उनके ये दर्जात को सामने रखने के बाद हमें इस बात का मुकम्मल यकीन होता है कि जो बंदा शरीयत पर अमल करता है अल्लाह उसकी हिमायत भी फरमाता है, हिफाजत भी फरमाता है और उसकी बात को अल्लाह तबारक व ताला मुअस्सिर भी करता है। कभी मायूस नहीं होना है। हमारे इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़िसानी ने ऐसे मौके पर जो हमें पैगाम दिया है वो ये है कि हम नबी पाक अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल पैरा रहें और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के अहले बैत अतहार की मोहब्बतों को दिलों में बसाएं, सहाबे किराम का अदब अपने पर लाजिम रखें, औलिया सुलहा के तरीक़े को अपनाएं। आपने बड़ी प्यारी नसीहत फरमाई है कि इंसान कुरानी आयात और नबी पाक अलैहिस्सलाम के इरशादात को देखता है, उसके उर्दू में तर्जमे मौजूद हैं, तो उसका मतलब अपने से एक समझता है, उसके बाद समझता है कि पहले वाले जो बोल रहे हैं वो गलत है, देखो मैं जो समझ रहा हूँ वो सही है। तो हज़रत इमाम रब्बानी, इतने बड़े इमाम, गौसे आज़म ने जिनकी बशारत दी, औलिया किराम ने जिनके मकामात बताए हैं, अब वो हमको जो नसीहत कर रहे हैं उनकी नसीहत सुनिए। वो फरमाते हैं कुरानी आयात का वही मफहूम और नबी पाक अलैहिस्सलाम के इरशादात का वही मफहूम हुज्जत है जो अहले सुन्नत के अकाबिर से हम तक पहुँचा है। यानी कोई आयत शरीफा पढ़ के आज अगर कहे ये मतलब है और वो मतलब पहले वाले बुज़ुर्गों ने जो बयान किया उससे बरक्स है, तो हम इस मतलब को नहीं लेंगे जो हमारे अहले सुन्नत के अकाबिर आयत की तफसीर बयान किए या हदीस पाक का मफहूम बयान किए हैं या अहकाम इस्लाम बयान किए, उसी को लेंगे। आप फरमाते हैं कि ज़ाहरी नुसूस के ज़ाहरी मफहूम से कई लोग गुमराह होते हैं, क्योंकि कुरान में यहदी भी कसीरों व युदिल्लु भी कसीर आ जाए। यह कुरान के ज़रिए से अल्लाह बहुतों को हिदायत भी देता है और बहुतों को गुमराह भी करता है। इस वजह से उर्दू तर्जमे को देख लेकर कोई नज़रिया कायम करके हम अगर चलेंगे तो हमसे बहुत ख़तरनाक ख़ता हो सकती है। इसलिए हज़रत फरमाते हैं कि असलम और अहवत रास्ता यही है कि हम अपने असलाफ़ पर एतमाद करें। उनको सारी चीज़ें मालूम थी, हर किस्म की आयत मालूम, हर किस्म की हदीस मालूम, हर किस्म का वाक़िया मालूम। उन्होंने उन तमाम चीज़ों को सामने रख कर जो इस्लामी अकायद व नज़रियात नहायत ही वाज़ अंदाज़ में हमको पहुँचाए हैं, हम उसके मुताबिक चलें। इससे हमारे लिए सादत की बात होती है। आपने मकतूबात के अंदर दफ्तर दुवम के एक मकतूब में अहले सुन्नत व जमात के अकायद की अज़मत और उसकी फजीलत बयान करते हुए फरमाया कि अहले सुन्नत व जमात के बारे में बाज़ लोग ये समझते हैं कि ये अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते हैं। तो हज़रत इमाम रब्बानी ने इस मकतूब में बाकायदा तफसीरात बयान की और फरमाया कि अहले सुन्नत व जमात ही ऐसी पाकीज़ा जमात है कि जिसके अकायद में ये बताया गया है कि अहले बैत की मोहब्बत जुज़्वे ईमान है। ये इमाम रब्बानी ने लिखा है, जुज़्वे ईमान है अहले बैत की मोहब्बत। अहले बैत की मोहब्बत अहले सुन्नत व जमात कैसे नहीं करेंगी? अहले बैत के उलूम की मुहाफिज़ है, अहले बैत के उलूम से इस्तिफादा किया है। हज़रत इमाम आदम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अइम्मे अहले बैत की बारगाहों में ज़ानू अदब तय करके फ़िक़ा को मुदव्वन किया है। तो फ़िक़्हे हनफ़ी अहले बैत किराम के इज्तिहादात का भी इसके अंदर फैज़ आया है, उनकी रिवायात का भी फैज़ आया है। यूँ आपने समझाया कि अहले बैत किराम से बेपनाह मोहब्बत करने वाली जमात अहले सुन्नत की है। फिर आपने अहादीस मुबारक फ़ज़ाइल की लिखी एक मौला अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत आपने बयान की है कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि क़ियामत के दिन पुल सिरात पर सबसे ज़्यादा तेज़ी से कौन गुजरेगा और साबित कदम कौन रहेगा? फरमाया असबतुकुम अलस्सिरात अशद्दुकुम हुब्बन लिअहली बैती वली असहाबी। ये हज़रत अली मुर्तज़ा की हदीस ज़िक्र की है कि अन अली रज़ी अल्लाह अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اثبتكم على الصراط کہ تم میں سب سے زیادہ پل صراط پر ثابت قدم وہ ہوگا جو ٹوٹ ٹوٹ کر میری آل سے بھی محبت کرتا ہوگا میرے اصحاب سے بھی محبت کرتا ہوگا۔ حدیث پاک ذکر کر رہے ہیں، آل سے بھی محبت کرتا ہوگا، اصحاب سے بھی محبت کرتا ہوگا۔ پھر لکھتے ہیں کہ اہل سنت کو محبت اہل بیت کا تو سبق ایسا پڑھایا گیا کہ کبھی بھول ہی نہیں سکتے۔ خود کہتے ہیں میرے والد بزرگوار جو ظاہری باطنی علوم کے عالم تھے، عارف تھے، انہوں نے بارہا فرمایا بیٹا اہل بیت کی محبت خاتمے کی سلامتی کی ضمانت ہے۔ تو کہتے ہیں کہ میں ابداً سے بارہا سنتا تھا، جب والد کا وصال کا وقت آیا، اس عالم کا شعور کم ہو گیا اور سکرات کا عالم طاری ہو گیا، تو میں نے اس وقت حضرت سے پوچھا، حضرت آپ زندگی بھر ہمیں یہ سبق پڑھاتے رہے کہ اہل بیت کی محبت خاتمے کے بہتر ہونے میں بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے، آپ اس وقت کس حالت میں ہیں؟ تو والد باوجود یہ کہ دنیا کی طرف شعور اور ہوش کم تھا، مجھ کو فرمایا بیٹا خدا کا شکر ہے کہ اپنے دل کو اہل بیت کی محبت کے دریا میں غرق پا رہا ہوں۔ تو یہ ہے حضرت امام ربانی کی تعلیم کا ہمارے لیے سبق۔ اور اس کے بعد پھر وہ مکتوب ختم کرتے ہیں تو اس شعر پر شیخ سعدی کے کہ الہی بحق بنی فاطمہ کے برقول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی بر قبول منو دست و دامان آل رسول۔ اور فاروق اعظم کے شہزادے ہیں، صدیق اکبر کا آپ کو فیض ملا، سلمان فارسی کا فیض، امام جعفر صادق کا فیض، اور تینوں سلسلوں میں مولا علی کا فیض ملا، یہ تو آپ سن چکے تھے۔ حضرت حیدر کرار کے بارے میں ایسا خراج عقیدت امام ربانی نے پیش کیا ہے کہ یقیناً مولا کائنات کی روح مبارک میں خوش خوبی ہوگی کہ میرے فیض یافتہ نے کس طرح تعبیر کی ہے۔ فرماتے ہیں نبی پاک علیہ السلام سے فیض کا جو سلسلہ جاری ہوا، طریق نبوت کے ذریعے سے فیض آیا، طریق ولایت کے ذریعے سے فیض آیا۔ نبوت کا فیض جو آیا ہے، اللہ کا فیض پانے میں نبوت کا طریقہ ہی کہ ان کو درمیان میں کوئی واسطے کی ضرورت نہیں، اللہ سے براہ راست انبیاء فیض پاتے ہیں۔ ولایت کے فیض میں واسطہ ضروری ہے، کوئی بھی قیامت تک آنے والا ولی بغیر واسطے کے فیض نہیں پا سکتا۔ تو حضرت لکھتے ہیں امام ربانی مجدد الفسانی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا اس سلسلے میں تقسیم ولایت میں حیدر کرار مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایسا خاص قرب بخشا گیا کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کا فیض حیدر کرار کو ملتا ہے۔ حضرت فاطمۃ الزہرا ان کے شریک کار بنائی گئی، پھر حضرت امام حسن، پھر امام حسین، پھر امام زین العابدین، پھر امام محمد باقر، امام جعفر صادق، امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، حضرت تقی، حضرت نقی اور حضرت امام حسن عسکری، ان تک یہ فیض پہنچا ہے۔ پھر کہتے ہیں کہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لائے تو حسن حسینی شہزادے تھے، ان گیارہ ائمہ اہل بیت کا فیض ان کو منتقل ہوا۔ اب حضرت امام مہدی آئیں گے، امام حسن کے شہزادے، وہ بارہویں امام ہوں گے۔ اب امام ربانی یہاں جو سمجھاتے ہیں اس پر آپ کی ہماری توجہ مبذول ہونا چاہیے تاکہ ہم فکری اعتبار سے کسی بھی کجی کا شکار نہ ہوں۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ سے قاسم ولایت حیدر کرار بنائے گئے، حضرت فاطمۃ الزہرا ان کی مددگار بنائی گئی، پھر حسن میں کریمین، پھر ان کے اولاد امجاد میں یہ سلسلہ پھیلا۔ تو قیامت تک جس کسی کو ولی بننا ہے، اسی راہ سے فیض پا کر بننا ہے، اگر اس راہ کا فیض منقطع ہو جاتا ہے تو پھر کبھی اسے ولایت نہیں مل سکتی۔ اگر ولایت ملنے کے بعد بھی ان ہستیوں سے دل میں میل آ جاتا ہے تو پھر ولایت اس کی سلب کر لی جاتی ہے۔ یہ کون فاروق اعظم کے بیٹے، کون صدیق اکبر کے مرید، اور حضرت مولا کائنات کے اس طرح مقام کو بتا رہے ہیں کہ آپ اندازہ کیجئے گا کہ خواہ قادری ہو کہ نقشبندی، چشتی ہو کہ سہروردی، اہل بیت اطہار کے مقام کے بیان کرنے میں سب اپنے مقام پر ایک ہی ہے، ان میں کوئی دوئی کا تصور نہیں ہے۔ یہ خلوص محبت ان بزرگوں میں ہے اور ان کو چنا بھی ایسے ہی گیا ہے۔ امام ربانی کو فیض اپنے والد سے قادری سلسلے کا بھی ملا، چشتی کا، سہروردی کا ملا، اور حضرت خواجہ باقی بلا سے نقشبندی سلسلے کا ملا۔ جب آپ کو ترویج سلسلے کے منصب پر فائز کرنے کی بات آئی تو اولیاء اللہ کا بھی دیکھو کتنا ناز ہے امام ربانی پر، غوث اعظم کی روحانیت بھی متوجہ ہو گئی کہ ان پر ہمارے سلسلے قادریہ کی زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اس لیے کہ میں نے ان کی آمد سے 500 سال پہلے پیشن گوئی کی تھی اور میرے بیٹے کے ذریعے سے خرقہ ان کو ملا تھا، سب سے پہلے ہمارا تبرک ان کو ملا ہے۔ تو حضرت غریب نواز فرما رہے ہیں ہمارے سلسلے کی ذمہ داری زیادہ ان پر عائد ہوتی ہے، ان کے والد اور دادا پردادا چشتیہ سلسلے کے فیض یافتگان رہے ہیں۔ ادھر سہروردی بزرگ فرما رہے ہیں ہمارے بھی سلسلے کا ایک طریق سے ان کو فیض ملا ہے۔ ایسی صورت حال تھی، شہنشاہ نقشبند کہتے ہیں کہ میں نے اپنا خلیفہ تو ہندوستان کو بھیجا ہی ان کے لیے تھا۔ اس طرح سے ہمارے سلسلے کی ترویج کی زیادہ ذمہ داری ان پر عائد ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ ہو رہا تھا، بارگاہ رسالت مآب میں یہ معاملہ پیش ہوتا ہے۔ امام الانبیاء سب کو فرماتے ہیں تم سب بزرگوں کا فیض اس میرے امت کے ولی کو ملا ہے، اپنی سب توجہات مبذول کر دو تاکہ اور فیض کا مجمع بن جائے۔ لیکن ان کے دور میں
एक इल्हाद का दौर शुरू होने वाला है, एक बेदीनी का दौर शुरू होने वाला है, सुन्नतें मिटाई जाएंगी, बिदअतों को आम किया जाएगा। ऐसे मौके पर ज्यादा इनको काम सुन्नत के अहया के हवाले से करना होगा ताकि बातिल को मुकम्मल तौर पर रोका जा सके। जैसा तूफान आ रहा है वैसा डैम बनाना पड़ता है रोकने के लिए, वो जो इल्हाद का फितना आ रहा है उसको रोकने के लिए सुन्नत की मुताबात का ज्यादा गलबा बख्शमंदी सिलसिले में होता है। लिहाजा इस सिलसिले की ज्यादा खिदमत इन पर आयद की जाती है। फैज सब लोग अपना इनको अता फरमाइए। तो इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फैसानी के ऊपर कितना नाज है गौसे आजम को, कितना नाज है सुल्तानुल हिंद को, कितना नाज है शहनशाह नक्शबंद को। और नक्शबंदी सिलसिले के शहनशाह भी इमाम हुसैन ही के शहजादे हैं, वो भी सैयदजादे ही हैं, वो भी हैदर कर्रार ही के शहजादागान में हैं। अलगर्ज इस तरह से इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फैसानी ने अहया दीन का काम किया, तजदीद दीन का काम किया और हर बातिल नज़रिए के इबताल का काम किया। अल्लाह तबारक व तआला उनके फ़ैज़ बरकत से हमें और आप सबों को मुस्तफ़ीद और मुस्तदीद फरमाए। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही व आलिही व सहबिही अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।